तो देखिए दोस्तों, हमारे यहाँ बहुत सारा हनुमान जी है। देखिए यहाँ 4 हनुमान बैठा है और वहाँ देखिए उधर बहुत दूर में एक जा रहा है। तो देख सकते हो एक हनुमान जी ने पानी पी रहा है और इधर देखिए। तो दोस्तों आप लोगों के बोलना चाहूँगा, ऐसे ही वीडियो जो पसंद करते हो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो मैं बना सकूं। और चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही वीडियो देखने के लिए। अब वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए देख सकते हो कितना सुंदर प्यारा सा हनुमान जी है हमारा। देखिए वाह, सो ब्यूटीफुल। देख सकते हो दोस्तों, इधर बहुत सारा है, बहुत सारा आया है। देखिए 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 देखिए, वाव। देख रहे हो क्या खा रहा है जो हनुमान जी।